सुनो एक बार मेरी कहानी, सच्ची कहानी, कोई नाटक नहीं। जब मैं छोटा था माँ कहती थी बेटा अपने पैरों पर खड़ा हो, पर पैरों में जूते नहीं थे, सिर्फ सपने और भूखा पेट था। स्कूल में बैठता था पर सीखता नहीं, दिमाग अंदर से पहाड़ जितना भारी। मेरे साथ वाले अपने अपने रास्ते चले गए, मैं अभी भी उसी चौराहे पर खड़ा था। घर में मेरे बाप को देखा करता, सुबह निकलता रात को लहूलुहान, फिर भी हंसता था वो मेरे लिए। और मैं कुछ नहीं कर पाता तो सोचा अगर नहीं है पैसा तो कम से कम अपना नाम तो दे दो। मेरा वजूद मैं नहीं हूँ कोई महत्वपूर्ण, पर मेरी आवाज को सुन लो और जान लो मैं यहाँ हूँ। मेरा वजूद पहचान तो बना ही दूंगा। 16 साल की उम्र में फोन में देख रहा था दूसरों की जिंदगी, इंस्टाग्राम पर देख रहा था सब कार पार्टी दिल्ली की गलियां, और मैं अपने छोटे कस्बे में कमरे में गिबर बजा रहा था। दोस्त कहते थे छोड़ दे यार, नौकरी कर ले, शादी कर ले, पर मेरे अंदर कुछ अलग थी जो बताती थी तुम्हें और करना है। तो मैंने घर छोड़ दिया, शहर पे आते खाली दिल बहा, स्टूडियो में घुस गया कभी निकला नहीं, भूखा रहा पर गीत लिखते रहा। अम्मा को झूठ बोला कि बहुत ठीक हूँ मैं, पर रात को फोन रख के तकिए में रो जाता था, पर हार नहीं मानी क्योंकि जानता था मेरा नाम अब। 2 साल चला ये सिलसिला, जो व्यू से 10,000 तक, फिर एक किंदे दीप निकला जो रातों भर लोगों को जगाता रहा। कमेंट्स आने लगे भाई तुम तो मैं हूँ, ये तेरी जिंदगी है क्या मेरी जिंदगी। तब समझ आया सच्चाई ही ताकत है, अब जो लोग मुझे छोड़ गए वही पहचानने लगे। पर मुझे ना उनसे गुस्सा न शिकवा, बस एक अफसोस है कि वो नहीं देख सके मेरे बनने की प्रक्रिया। मेरा वजूद अब पहचान बन ही गया, मेरी आवाज मेरी कहानी लाखों के दिल में बस गई। मेरा वजूद किसी को शक नहीं रहा। मेरी कविताओं से मेरे गीतों से कहा था, तुम्हारे शब्द मेरे दिल से निकले हैं। मैं तो तुम्हें आसमान समझ गया और तुमने मुझे सिर्फ एक गीत समझा। सब कुछ दे दिया मैंने, अपनी आत्मा, अपनी रातें, अपने सपने, पर तुम चली गई और मेरे सब गीत तुम्हारे नाम पर रह गए। अब जब कोई मेरे गीत सुनता है तो तुम्हारी याद आती है, और मैं रो ना सकूं, हंस ना सकूं, सिर्फ तुम्हें याद कर सकूं। पर अब समझ गया हूं मेरा वजूद तुम नहीं हो, मेरी आवाज है, मेरी कहानी है, मेरा दर्द है। अब मैं तुम्हारे लिए नहीं लिखूंगा, मैं खुद के लिए लिखूंगा, और जो लोग सुनेंगे समझेंगे कि दर्दी सबसे सच्ची कला है। मेरा वजूद अब सिर्फ मेरा है, ना किसी की चाहत, ना किसी का सपना, सिर्फ मेरी कविता, मेरी आवाज, मेरा वजूद अब पूरा है। सुनो मेरी बात, मैं वह हूं जिसे गलत समझा गया, पर अब गलत साबित कर दूंगा। एक लड़का था गलियों में, और एक सपना था दिल में। 10वीं पास किया, कॉलेज नहीं गया, गली के खेल में ही सबसे अलग था। जहां सब पढ़ रहे, परीक्षा दे रहे, मैं सुन रहा था अपने दिल की आवाज। पिता कहते साल भर का बर्बादी है ये, माँ चुप रहती पर चिंता में रात भर जागती, बहन को शर्म आती, रिश्तेदार हंसते, पर मैं जानता था मेरा रास्ता अलग है। तो निकल गया अकेले, कोई पैसा नहीं, सिर्फ एक ड्रीम और आत्मविश्वास। डगर मेरी अपनी डगर, कोई साथ नहीं, सिर्फ मैं अकेला। डगर पत्थर से भरी, पर मैं चल रहा हूँ हरिओम।
बन गया। पैसे के बिना कोई अपना नहीं, रेंट के पैसे ले काम किया, खाने के लिए कभी चोरी भी की, पर जब माइक पकड़ा तो सब भूल गया। भूखे पेट गीत रखता रहा, दोस्त बताते करो मत करे, कोई सुनता नहीं तेरे गीत, पर मैं सुनता था अपनी आवाज और जानता था एक दिन सब सुनेंगे। मेरा कोई नहीं पर मेरा सपना है, और उस सपने को ही मैंने अपना बना लिया। 3 साल हो गया और पहचान बन गई मेरी। वो लोग जो हंसते थे अब पूछते हैं भाई कहानी सुना दे। मैं बताता हूँ इसमें कोई जादू नहीं, सिर्फ भूखा इंसान और एक सपना। अब सब कहते तुम भाग्यशाली हो, पर मैं जानता हूँ ये भाग्य नहीं मेहनत है। डगर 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 मेरी अपनी डगर, अब सब पीछे देख रहे हैं। डगर अब फूलों से भरी, पर मैं